प्यारे दोस्तों, जब मौसम तब्दील हो रहा होता है तो बाद लोगों को मसला हो जाता है खांसी का, नज़ले ज़ुकाम का, छींकों का और सांस की दिक्कत का। प्यारे दोस्तों, ऐसी सूरत हाल में जिन लोगों को ये मसला हो वो होम्योपैथिक दवाई नेट्रम सल्फ 200 ताकत में सुबह शाम 5-5 कतरे इस्तेमाल करें। अल्लाह के फजल से शिफा हो जाएगी। और आप इसको हिफ्ज़ मुक़द्दम भी ऐसे मौसम में इस्तेमाल कर सकते हैं जिन लोगों को ये ख़दशा हो कि उनको छींकें, नज़ला ज़ुकाम मौसम तब्दील होने के साथ हो जाता है और अब हुआ नहीं है, वो इसे हिफ्ज़ मुक़द्दम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें।